अब हम देखते हैं द और दी कहाँ पे बोला जाएगा। कॉन्सोनेंट्स और वॉवल्स। जब हमारे पास कॉन्सोनेंट्स होंगे, द चेयर, द पेन, द बुक, जब हमारे पास कॉन्सोनेंट्स होंगे मतलब के वॉवल्स नहीं होंगे जिसमें उसमें हम यूज करेंगे, उसमें हम बोलेंगे द। और जिसमें वॉवल्स होंगे जैसे द एलिफेंट, द एप्पल, द अम्ब्रेला, इन सब में हमारे पास है वॉवल्स। तो हम